بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों इल्म नाफे चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद अहसानल सज्जाद है और सिलसिले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस वीडियो में हम कबीले क्रैश की शाख बनु जुमह और उसकी मशहूर शख्सियात के बारे में बात करेंगे दोस्तों जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में अर्ज़ किया के सहम और जुम्मे दोनों आमर बिन हुसैैस के बेटे थे जिसका नसब नबी करीम सल वसम से आपकी आठवीं पुशत यानी काब बिन लुई पर जाकर मिलता है ये दोनों बतौन मिलकर खुरीश की एक बड़ी शाख बनु बनोस बनाते थे मक्का की रियासत में इसार यानी फालगिरी और किस्मत दरियात करने के लिए बुतों के पास जो तीर रखे जाते थे उनकी तवलियत का मनसब बनुजुम को हासिल था दो सौ बेसित नबी सल्ला वसम के ज़माने में इस कबीले का सरदार उमैया बिन खलफ था जो इस्लाम का खुला दुश्मन था और अपने ग़ुलाम हज़रत बिलल हबशी रजी अल्लाह अन को मुसलमान होने पर तरह तरह की अजियतनाक तकालीफ पहुँचाने में मशहूर था बिलाखिर हज़रत अबू बकरीक रजी अल्लाह तन ने इससे मुँह मांगी रकम पर हज़रत बिलल को ख़रीदा और आज़ाद कर दिया अनसार के कबीले औौ के सरदार हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तन से इसकी पुरानी दोस्ती थी नबी करीम सलील्हु वसम की मदीना तशरीफ़ आवरी के बाद एक मरतबा साद रजी अल्लाह तन उम्र के इरादे से मक्का गए तो उमैया बिन खलफ से कहा कि मेरे लिए कोई तन्हाई का वक्त बताओ कि मैं बैतुल्ला का तवाफ़ करूँ चुनाचे उमैया दोपहर के वक्त उन्हें साथ लेकर निकला के इतफाक़ से रईसे मक्का अबू जहल से मुलाकात होगी अबू जहल ने हजरत साद को देखा तो उन पर बरस पड़ा हजरत साद ने कड़क कर जवाब दिया कि अगर मुझे रोकोगे तो मैं तुम्हारे तजारतीफले की राह रोक दूँगा इस पर उमैया बिन खलफ ने हजरत साद से कहा कि ए अबुल हकम से आराम से बात करो यह मक्का का सरदार है हजरत साद कहने लगे कि तुम इसकी इतनी तरफदारी ना करो कि मैंने रसूल्ला सल्ला वसलम से सुना है कि तुम तो उनके अाब के हाथों कत्ल हो गए उमैया घबरा गया और पूछा कि आया ऐसा मक्का में होगा हजरत साद ने फरमाया कि ये बात मैं नहीं जानता फिर कहने लगे कि तुम्हारे कत्ल का सबब यही अबू जहल बनेगा उसके बाद उमैया पिलखलफ बहुत घबरा गया और बदर की लड़ाई में शामिल होने पर भी रजामंद नहीं हुआ लेकिन अबू जहल उसे वरगला कर ले गया और बिलाखिर नबी करीम अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के मुताबिक गज्वे बदर में कत्ल हुआ इसे कत्ल करने वाले हज़रत बिलल हबशी रजी अल्लाह तन थे जिन पर यह इस्लाम लाने की पैदाश में मशक़म किया करता था दोस्तों उमैया बिन खलफ़ का भाई उबई बिन खलफ भी इस्लाम दुश्मनी में अपने भाई से कुछ कम न था हजरत से पहले मक् नबी करीम सल्हसम से कहा करता था कि मैंने एक घोड़ा पाला है उसको बहुत कुछ खिलाता हूँ और उस पर सवार होकर नवज़बिल्ला तुमको कतल करूँगा इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फ़रमाया कि इन मैं ही तुझको कत्ल करूँगा चुनाच अहद की लड़ाई में वो अपने उसी घोड़े पर सवार होकर शरीक हुआ और हजूर अकदत सल्लु वसलम को तलाश करता फिरता था और कहता था कि अगर वो आज बच गए तो मेरी खैर नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फरमा रखा था कि अगर उबई बिन खलफ मुझ पर अक़ब से हमला आवर हो तो मुझे जरूर इतला देना क्योंकि आप लड़ाई के दौरान पीछे मुड़कर नहीं देखा करते थे चुनाचे जब हुजूर उहद की घाटी पर थे तो अचानक ही आ धमका और घोड़े को एड़ लगाता हुआ आगे बढ़ा साहबा ने उसके अज़ायम भाप कर इरादा भी फरमाया कि दूर ही से उसको निमटा दें लेकिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ से इर्शाद फरमाया कि इसे छोड़ दो और इसका रास्ता खाली कर दो चुनाचे जब ये करीब हुआ तो हज़ूर वसल्लम ने एक सहाबी हजरत हारिस बिन सजील तन के हाथ से बुरछा लिया और एक ऐसे आलम जलाल में बड़े जोश से झुरझुरी ली कि सहबा कराम भी इसकी ताब न ला सके और देखने वालों के बदन पर लर्जा तारी हो गया आपने अकेले उसके सामने खड़े होकर उसकी गर्दन के उस हिस्से पर जरब लगाई जो खुद और ज़रा के दरमियान नंगा रह गया था आपके इस वार से अगरचे एक हल्का सा खराश ही उसकी गर्दन पर आया लेकिन फिर भी वो हवास बाखता हो गया और घोड़े की पुश से लुढ़कता हुआ गिरा और सर पीटता और चीखता चिल्लाता हुआ अपने लश्कर में पहुंच गया और चिल्लाता था कि खुदा की कसम मुझे मोहम्मद ने कत्ल कर दिया कुफार ने उसे इतमान दिलाया कि मामूली खराश है और कोई फिक्र की बात नहीं मगर वो कहता था कि मोहम्मद ने मुझे मक्का में कहा था कि मैं तुझको कत्ल करूँगा मैंने उसी वक़्त समझ लिया था कि मैं उनके हाथ से ज़रूर मारा जाऊँगा खुदा की कसम ये कहने के बाद अगर वो मुझ पर थूक भी देते तो मैं मर जाता उसके चिल्लाने की आवाज़ ऐसी हो गई थी जैसा कि बैल की होती है अबूसुफियान ने जो उस लड़ाई में बड़े ज़ोरों पर था उसको शर्म दिलाई कि इस जरा सी खराश से इतना चिल्लाता है तो उबई बिन खलफ ने जवाब दिया कि तुझे खबर भी है कि ये किसने मारी है ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार है और मुझे इससे जिस कदर तकलीफ हो रही है लात तो और की कसम अगर ये तकलीफ सारे हिजाज वालों पर तकसीम कर दी जाए तो सब हलाक हो जाए चुनाचे वापसी के सारे सफर में इसी अजीय में मुबतला रहा और मक्का मुकरमा पहुँचने से एक दिन पहले वो रास्ते ही में मर गया और जहन्नम के बदतरीन अजाब का ईंधन बन गया नसरत इमाम अहमद में हज़रत अब्दुल्ला अबन मसूद रजील तन से रिवायत है कि नबी करीम सल्ला वसलम ने फरमाया कि कियामत के दिन लोगों में सबसे ज़्यादा सख्त अजाब उस शख्स को होगा जिसे किसी नबी ने कत्ल किया हो या जिसने किसी नबी को कत्ल किया हो और जलालत व गमराही का पेशवा और तस्वीरें बनाने वाला अव कला आलात वाम दोस्तों बिन खलफ़ के बेटे सफवान बिन उमै भी मक्का के सरदारों में से थे इनका शुमार मोलफुल्कलूबा में होता है इनकी अपने चचा ज़ात भाई उमैर बिन वहब से गहरी दोस्ती थी उमैर बिन वहब रजी अल्लाह तन का शुमार इस्लाम लाने से पहले क्रैश के शयातीन और बततीनत लोगों में से था ये रसूल्ला सल्ला वसलम और साहबा को अजियत देते थे गजब बदरब मशरकिन के साथ थे इस जंग में इनका बेटा भी असीर हुआ शिकस्त के बाद मुशरकन की आतिश इंतकाम तेज और तेज़ हो गई और वह मुसलमानों से बदला लेने के लिए तरह तरह के मनसूबे सोचने लगे एक रोज़ ये और मशरकिन के सुरखैल सफवान बिन उमैया हतीम में बैठे हुए थे कि इसने ने बदर का जिक्र किया तो सफवान ने कहा वल्ला आप जीने का मजा नहीं रहा इस पर उमैर ने कहा कि सच कहते हो वल्ला अगर मुझ पर कर्ज और अहलो आयाल की परवरिश का बार ना होता तो मैं सवार होकर जाता और नाउज़ बिल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कराता। मेरा वहाँ जाने का एक बहाना भी है कि मेरा बेटा उनके पास कैद है सफवान ने इस मौक़े को गनीमत समझा और पेशकश कर दी कि तुम्हारे कर्ज की अदायगी का मैं ज़िम्मा लेता हूं और जिस तरीके से मैं अपने अहल आयाल की परवरिश करता हूं इसी तरह तुम्हारे अहल आयाल की परवरिश भी करूँगा और साथ ही उसके लिए ज़रूरी सामान सफ़र भी मुहैया कर दिया जिसमें एक जहर आलू तलवार भी थी उमर ये हिदायत करके कि अभी कुछ दिनों तक मेरे हालात पोशीदा रखना चलते चलते मदीना पहुँचे और मस्जिद नबी के दरवाज़े पर सवारी खड़ी करके तलवार लिए हुए सीधे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चले उमर रजी अल्लाह तन वहीं मौजूद थे और ये मंजर देख रहे थे वह आजरत की खिदमत में पहुँचे और अर्ज किया या रसूल अल्लाह उमेर को किसी कीमत पर अमान न दीजिएगा और इसका आना शर वसाद से खाली नहीं हो सकता आप सल्हस ने फरमाया उसको ले आओ उमर रजील् अन, चंद अशखास् को आजरत की हिफाजत के लिए मुतिन करके खुद उमैर को लाने चले गए उमैर मस्जिद पर तलवार लिए हुए दाखिल हुए और आते ही जाहिलियत का सलाम किया आ हजरत ने फरमाया अल्लाह अजा वजल ने हमें इस जहरीली सलाम के अवज़ बेहतरीन सलाम से सरफराज किया है फिर आपने पूछा कि कैसे आना हुआ उमेर ने कहा कि अपने कैदियों को छुड़ाने के लिए आया हूँ लिहाजा इस सिलसिले में एहसान फरमाइए आ हज़रतल वसलम ने पूछा कि तेरी गर्दन में जो ये तलवार हमायल है इसका क्या कस्सा है तो उसने कहा के इन तलवारों का बुरा हो कि ये हमारे किस काम आई फिर आ हजरत ने पूछा कि सच सच बताओ तुम किस इरादे से आए हो उसने दोबारा कहा कि सिर्फ कैदियों को छुड़ाने के लिए ही आया हूं यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने हतीम में बैठकर सफान से क्या शर्त की थी इस सवाल पर उमर बहुत घबराए और पूछा कि भला मैंने क्या शर्त की थी इस पर नबी करीम वसल्लम ने सारी तफसील बताते हुए फरमाया कि इन इन शराब के साथ तुम कत्ल का वादा करके आए हो यह सुनते ही उमेर की हालत बदल गई जिस जबान से आ हजरत सल्ला वसलम के कत्ल का अहद करके आए थे उस जबान से बेख्तियार कल में शहादत निकल गया साथ ही अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे और सफवान के सवा इस मामले की किसी को खबर न थी वल्ला मुझे यकीन है कि ये आपको अल्लाह ने बताई है इनके इस्लाम कबूल करने के बाद आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया कि अपने भाई को आराम पहुंचाओ और इनके कैदी छोड़ दो चुनाचे इनके बेटे वहक को बग़ैर फिदिये के रिहा कर दिया गया दूसरी तरफ मक्का में सफवान सफवानायत बेचैनी से उमैर के काम का इंतज़ार कर रहा था और कुरैश से कहता फिरता था कि मैं तुमको ऐसी कामयाबी की खुशखबरी सुनाऊंगा कि जिसके बाद तुम्हें बदर की शिकस्त का गम भूल जाएगा और साथ ही हर आने जाने वाले से पूछता कि आया मदीना में कोई नया वाक़ा तो नहीं पेश आया एक दिन खिलाफ तवक़ु खबर सुनी कि जो शिकार करने निकला था वो खुद शिकार हो गया यानी उमैर मुसलमान हो गए इस खबर से बहुत पेचोताप खाए और अहद कर लिया कि अब कभी उमैर से न बोलूँगा और न उसकी किसी किस्म की मदद करूँगा इस दरमियान में उमैर ने कुरान पाक की कुछ तालीम हासिल कर ली और सल्लल्लाहु आजरत सल्लाम से अर्ज़ किया कि अगर इजाजत हो तो मैं मक्का में जाकर इशात इस्लाम का फर्ज अंजाम दूँ शायद खुदा उन लोगों को हिदायत दे आपने मंजूर फरमाया और उमेर ने मक्का में आकर बड़ी सरगर्मी से तब्लीग शुरू कर दी और इनकी कोशिशों से बड़ी तादाद में लोग इस्लाम के शर्फ से बहरावर हुए उसके बाद फिर हजरत करके मदीना आ गए और तमाम बड़े मार्कों में आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरक़ाब रहे फ़तेह मक्का के बाद जब इनके पुराने दोस्त सफवान बिन उमैया ने रसूल अलैहि वसल्लम से भाग कर जिद्दा का रास्ता लिया तो इन्होंने नबी करीम अलैहि वसल्लम से सफवान के लिए अमान तलब की आपने सफवान को चार महीने के लिए अमन दे दिया जिस पर यह हालत शर्क में मुसलमानों की तरफ से तायफ़ और हुनैन की जंग में शरीक हुए आ अलैहि वसल्लम ने हुनैन के माले गनीमत में से सौ ऊंट इन्हें दिए ये लुत्फ इनायत देकर सफवान ने कहा कि ऐसी फयाजी कोई नबी ही कर सकता है आपके इस तर्ज अमल से मुतासर होकर मुशर्रफ ब इस्लाम हुए और ईमान इनके रगोपय में सुरायत कर गया शाम की तरफ लश्कर कशी में मुजाहिदाना शरीक हुए और हज़रत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तन के अहद खिलाफत में वफात पाई अल्लाह ताली इनसे राज़ी हो दोस्तों अब मैं हजरत ऊस्मान बिन मजून रजील् तन और उनके ख़ानदान का जिक्र करके वीडियो का अखताम करूँगा अपने मजून बदरी साहबी थे इनके वाल उमैया बिन खलफ के चचाजाद थे इनका पूरा ख़ानदान कदीम था पहली हिजरत हबशा में जाने वाले ग्यारह मर्दों में से एक थे और काफले के अमीर मुकर हुए एक अरसा तक वहाँ मुकीम रहने के बाद इस गलत अफवाह पर कि तमाम कुरैश ने इस्लाम कबूल कर लिया है वापस मक्का तशरीफ ले आए लेकिन वहाँ करीब पहुँच कर पता चला कि खबर झूठी थी फिर वापसी के बजाय बनु मखजूम के सरदार वलीद बिन मग़ीर की हिमायत हासिल करके मक्का में दाखिल हुए फिर जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलुमूम तमाम सहाबा को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया तो अपने पूरे ख़ानदान समेत हिजरत कर गए हक बातिल के पहले मार के यानी गज्व बदर में शरीक रहे और फिर उसी साल बीमार होकर वफात पा गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी मुफारकत का शदीद गम था आपने तीन दफ़ा झुक कर इनकी पेशानी को बोसा दिया और फिर खुद नमाज़े जनाजा पढ़ाई महाजरीन में ये पहले शख्स थे जिन्होंने मदीना में वफात पाई और चूँकि उस वक्त तक वहाँ मुसलमानों का कोई खास खबरस्तान न था लिहाजा आ हज़रतल्हु वसलम ने मकाम बकी को इसके लिए मंतख फरमाया इस तरह ये जन्नतब्बकी में दफन होने वाले पहले सहाबी थे आप सल्हुह वसम ने इन्हें असलफुलसाले के नाम से पुकारा इनकी बहन हजरत ज़ैनब बिनते मजौून रजील् तह हजरत उमर की जोजा थी इस तरह आप रिश्ते में हजरत अब्दुल्ला अपने उमर और उमुल मोमिन हजरत हफ्सा रजील् तहुमा के मामू भी लगते थे अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे और इनसे राजी हो दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्तिताम करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته